अब आप सूखी खांसी का नाम सुना होगा, सूखी खांसी। सूखी खांसी, उसका कफ नहीं निकलता है, आदमी खांसते खांसते परेशान हो जाता है। बस में जबर में दिन में तो बढ़ती धूप और रात को ठंड लगती है, तो उसमें जलवायु में नमी कम हो जाती है। तो इसके लिए मुद्रा बता रहा हूं, आप देखिए। थर्ड फिंगर का अग्रभाग अंगूठे के मूल भाग, इसको कहते हैं सूर्य मुद्रा। सूर्य मुद्रा से शरीर में गर्मी बढ़ती है। उसके बाद स्मॉल फिंगर और मिडल फिंगर का अग्रभाग अंगूठे के अग्रभाग से लगाएं। जब हमारे गले में कुछ कफ का भराव हो जाता है तो दूरी कम हो जाती है, तो फिर सूखी खांसी चलती है। और इसमें क्या होता है, इसमें अग्नि तत्व और जल तत्व मिलता है तो फिर वाष्प बनती है, और वाष्प बनती है, घर में आती है तो जो आकाश तत्व खाली हो जाता है। तो सूखी खांसी में बहुत अच्छी मुद्रा, देखिए आप। थर्ड फिंगर का अग्रभाग अंगूठे के मूल में, जड़ है ना अंगूठे की जड़ जहां हड्डी है वहां पे, और स्मॉल फिंगर और मिडल फिंगर का अग्रभाग अंगूठे के अग्रभाग से लगाती है, सूखी खांसी के लिए स्पेशल। लेकिन देखिए, सुनने में सब चीजें बहुत अच्छी लगती है, लेकिन आप प्रैक्टिकल नियमित रूप से करेंगे तो ही फायदा होगा, नहीं तो नहीं होगा। रसगुल्ला को हाथ में लेके बैठ जाओ, मुंह मीठा होएगा? नहीं होएगा, खाओगे तो नहीं होने वाला, सीधी बात। ठीक है, ये तो कटी मुद्रा। और जॉइंट की तकलीफ, जॉइंट बोलो तो अंगुली का जॉइंट, कलाई का जॉइंट, कोहनी का जॉइंट, कई जॉइंट है। जॉइंट की तकलीफ के लिए मैं संधि मुद्रा बता रहा हूं। राइट हैंड से की थर्ड फिंगर का अग्रभाग अंगूठे के अग्रभाग से लगाएं। लेफ्ट हैंड की सेकंड फिंगर का अग्रभाग अंगूठे के अग्रभाग से। देखिए, इसमें आपको ध्यान रखने वाली बात यह है कि राइट से अलग मुद्रा होती है और लेफ्ट से अलग होती है। कटी मुद्रा में भी ऐसे ही था, तो आप ध्यान रखिए। राइट से थर्ड फिंगर का अग्रभाग अंगूठे के अग्रभाग से, लेफ्ट का सेकंड फिंगर का अग्रभाग, मिडल का ये, आप फिर बैठ गए। जॉइंट की कोई भी तकलीफ, सिर दर्द, शॉर्ट में बता रहा हूं, वैसे एक मुद्रा भी आधा घंटा लिया जा सकता है। सिर दर्द की तकलीफ कई कारण से होती है, सर्दी, साइनस, ब्लड प्रेशर, और भी कई कारण हो सकते हैं। उन सब के लिए रामबाण मुद्रा है, इसका नाम है महाशीर्ष मुद्रा। थर्ड फिंगर का अग्रभाग अंगूठे के मूल भाग पर लगाएं, और इंडेक्स फिंगर और मिडल फिंगर का अग्रभाग अंगूठे के, इसको कहते हैं महाशीर्ष मुद्रा। किसी भी तरह का सिर दर्द इससे दूर हो जाए। हाथ उल्टा नहीं रखना है, सिर्फ छत की ओर या आकाश की तरफ रखेंगे, हाथ उल्टा ऐसे होंगे। थर्ड फिंगर का अग्रभाग, और ये अंगूठे के नीचे हड्डी है, वहीं लगाना, आप देखिए, चेक कर लीजिए, वहीं पे लगाना है। और ये अग्रभाग ओनली टच करना है, आपको प्रेशर भी नहीं देना है। किसी भी मुद्रा में प्रेशर नहीं, ओनली टच होते ही अपना काम शुरू कर देते हैं। सब्सक्राइब करें एडवांस योग बाई पारसमल दुग्गड़ यूट्यूब चैनल को, जिससे आप बीमारियों से रिलेटेड अनेक वीडियो घर बैठे आपको प्राप्त हो सके, और जिसको करके आप अपने स्वास्थ्य में 4 चांद लगा सके। इन वीडियो को अधिक से अधिक आगे से आगे शेयर करें।